तो राधे राधे दोस्तों सब किसी को। और कैसे हो भाई आप लोग सब कोई? आई होप सब कोई अच्छा होगा। और आज है मंडे, अभी जस्ट उठा हूँ मैं, दिखाता हूँ भाई बाहर का व्यू कैसे है। ये रोड है क्योंकि सामने ये दिख रहा है ना रोड, ये जो रम्मन का पहाड़ दिखा रहा था वो है रोड है, कुछ जाता है। देखो भाई क्या व्यू है। और थैंक यू भाई इतना सपोर्ट करने के लिए, आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से धन्यवाद भाई इतना सपोर्ट करने के लिए। व्यू भी अच्छा आ रहा है और फॉलोअर भी अच्छे आ रहे हैं, तो भाई ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखो सबको। ऐसे ही मैं भी अच्छा अच्छा कंटेंट देते जाऊँगा, आप लोग सपोर्ट करो मुझे। थैंक यू गाइस।